हेलो फ्रेंड, आप सभी को सुमी किचन में स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ ब्रिगेड मछली बनाने। इसको माथा देखिए कितना बड़ा है, 1.5 किलो का माथा है। और मैं 5-6 पीस मछली लिए हैं। और इसके तय हम प्याज लिए हैं और धनिया पत्ती, हरा मिर्चा। अब टमाटर के हम पेस्ट बनाएंगे और लहसुन अदरक के पेस्ट बनाएंगे। और मछली में हम नमक और हल्दी मिलाएंगे। हल्दी और नमक। इसको मैं अच्छे से मिला देंगे। देखिए दोस्त, कितना बड़ा मछली माथा है। इसको मैं ऐसे ही बनाएंगे, मछली झाल बनेगा। तो कढ़ाई के मैं पहले से बैठा दिया है। कढ़ाई हमारा गर्म हो गई है। अब इसमें हम तेल ऐड करेंगे। बस 1.5 पॉइंट। कढ़ाई तेल हमारा गर्म हो जाएगा, तब इसमें हम मछली फ्राई करेंगे। तेल हमारा गर्म हो गई है। हम पहले माथा डाल देंगे। तो हम इसको धीरे धीरे पलटेंगे। एक साइड हो जाएगा ये गोल्डन। बस ऐसे को चला। तो देखिए, चारों ओर हमने उलट पलट के फ्राई कर लिया उसको। ये कितना अच्छे से। अब इसको मैं उठा लेती हूँ। अब इसमें हम मछली फ्राई कर लेंगे। तो एक तरफ से मछली फ्राई हमारा हो गई है कि हम ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे मछली, हल्का हल्का फ्राई करेंगे। बिल्कुल ऐसे फ्राई करेंगे। बस अब दूसरी तरफ हो जाएगा तो हम निकाल। तो मछली हमारा फ्राई हो गई है। अब इसमें हम एक एक करके निकाल लेंगे। अब ऐसे पूरा मछली हम निकाल। अब इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। बस थोड़ा सा। अब मैं तेज़पत्ता छकेंगे और एक लाल मिर्च और थोड़ा सा जीरा छकेंगे।
में इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज गोल्डन हो जाएगा, उसके बाद हम मसाला ऐड करेंगे। प्याज हमारा देखिए गोल्डन हो गई है। अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। पहले हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, हल्दी आधी चम्मच, लाल मिर्च के पाउडर आधी चम्मच, जीरे पाउडर 3 चम्मच, दालचीनी पाउडर आधी चम्मच, आधी चम्मच गरम मसाला का पाउडर। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। अब मैं इसको चलाएंगे और थोड़ा कश्मीरी मिर्च के पाउडर डालेंगे। इससे कलर बहुत अच्छा है। तो देखिए टमाटर हमारा पक गया है, पेस्ट देखिए कितना अच्छे से। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। थोड़ा माथा चूर में पानी लगेगा, इसलिए हम पानी थोड़ा ऐड कर ज़्यादा। अब इसमें हम नमक डाल देंगे। इसमें हम 1 चम्मच नमक डाल रहे हैं, क्योंकि हम पहले नमक डाल दिए हैं जब मैं मसाले मिलाए थे तब। अब मैं इसको माथा भी डाल दे रही हूँ। अब इसमें हम मछली का जो करी थी उसमें डाल दे रहे हैं। 10 से 15 मिनट मछली उबाल में ऐसे रह गया है, उबालते पानी में देखिए ऐसे। तो कितना अच्छा से चुर गया है। अभी हम पलटे नहीं, अब पलटे जा रहे हैं हम। देखिए हमने पलट दिए हैं मछली को, बहुत भारी है। अब इसमें हमें एक एक करके मछली डालेंगे। देखिए कितना अच्छे से चुर गया है। हमने 10-15 मिनट ऐसे पकने दिया है माथा को। अब हमने एक एक करके मछली को डाल देंगे। बस मछली हो जाएगा, उसको बाद हम धनिया पत्ते से गार्निश कर देंगे। अब हरा मिर्च हम डाल रहे हैं। बस 5-10 मिनट में हो जाएगा। देखिए मेरे माथा कितना अच्छा से चुर गया है। देखिए कम से कम 20 मिनट लगा है इसको चुनने में। अब मैं इसमें धनिया पत्ती गार्निश करेंगे। अब मैं इसको ट्रांसफर करके आप लोग को दिखाते हैं।
देखिए मेरे मछली के माथा कितने अच्छे से चुर गया है। देखिए इसको 20 मिनट लगा है चुनने में। और आप लोग को मेरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। अगले वीडियो में मिलेंगे, बाय।